आपने आज तक कभी पैसेंजर प्लेन को ग्रुप में उड़ते हुए नहीं देखा होगा, क्योंकि ग्रुप में उड़ने पर ये एक दूसरे से टकराकर क्रैश हो सकते हैं। लेकिन फाइटर जेट लगभग हमेशा ही एक फॉर्मेशन एक ग्रुप में उड़ान भरते हैं। तो अब सवाल ये आता है कि जब ग्रुप में उड़ना इतना रिस्की होता है तो फिर फाइटर जेट्स ग्रुप में उड़ते ही क्यों हैं? गजब की जानकारी देंगे, इसीलिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए, जनरली वॉर्स में हवाई हमले को सबसे ज्यादा खतरनाक माना जाता है। जब कोई फाइटर जेट दुश्मन की सीमा में घुसता है तो दुश्मन के रडार उसको बहुत आसानी से डिटेक्ट कर लेती है और दुश्मन काउंटर अटैक की तैयारी तुरंत चालू कर देता है। लेकिन जब फाइटर जेट एक फॉर्मेशन एक ग्रुप में पास उड़ते हैं तो रडार यह तो बता देती है कि फाइटर जेट्स अंदर आ रहे हैं, लेकिन कितने जेट्स आ रहे हैं ये नहीं बता पाती, क्योंकि रडार पर फाइटर जेट्स का ग्रुप एक फाइटर जेट जैसा ही दिखाई देता है।